نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وقال الله تبارك وتعالى وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وقال النبي صلى الله عليه وسلم خير الخطائين التوابون المستغفرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل احترام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو اللہ کا ہم سب پر بہت بڑا احسان اور بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے ہم سب کو دین کی نسبت پر یہاں جمع فرمایا دعا کرو اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے اور ایک بات کا ارادہ ہم سب کر لے میرے پیارے دوستو جتنی بھی باتیں ہم سنیں اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے میرے دوست نوجوان زیادہ نظر آتے ہیں تو مناسب سمجھتا ہوں وہ باتیں کہوں جو مجھے بھی کام آ جائے میرے دوستوں کو بھی کام آ جائے عمل کرو گے انشاءاللہ بولو میرے دوستوں عمل کرو گے انشاءاللہ مجھے کوئی مولانا نہ سمجھو میں تمہارا بھائی ہوں تمہارا دوست ہوں مولانا نہیں سمجھنا کیا ہوں بھائی میں تمہارا دوست ہوں بھائی ہوں بھائی کے ساتھ کیسا رہتے ہیں لوگ کیسا رہتے ہیں مل جل کے رہتے ہیں اس سے دور دور بھاگتے ہیں اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے میرے پیارے دوستو اس دنیا کی مختصر سی زندگی میں انسان جو بھی اعمال کرتا ہے چاہے وہ اعمال صالح کرے یا اعمال بد کرے اچھے اعمال کرے یا برے اعمال کرے ان اعمال کے قیامت کے میدان میں چار گواہ تیار ہو جائیں گے بولو کتنے گواہ تیار ہوں گے چار گواہ تیار ہو جائیں گے اگر گناہ کیے ہیں تو گناہ کے چار گواہ اگر نیک اعمال کیے ہیں تو نیک اعمال کے بھی چار گواہ تیار ہو جائیں گے اگر اعمال صالحہ کیے تو بہت اچھی بات ہے اس لیے کہ قرآن کریم میں فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاتا طیبہ اللہ فرماتے ہیں میرے وہ بندے مرد ہو یا عورت ایمان والے مرد ہو یا عورت اگر وہ اپنی زندگی کو اعمال صالحہ والی زندگی بنا لے فرمایا ہم اس کی دنیا کی زندگی کو سکون والی بنا دیتے ہیں اطمینان والی بنا دیتے ہیں اس کی زندگی سے ٹینشن ختم ہو جاتے ہیں غم ختم ہو جاتے ہیں وہ سکون اور اطمینان والی زندگی بسر کرتا ہے تو اعمال صالحہ کیے تو بہت اچھی بات ہے لیکن قرآن کریم کو جب ہم اٹھا کر دیکھیں تو قرآن کریم میں بیان فرمایا کہ اگر ہم اعمال صالحہ کریں یا اعمال بد کریں قیامت پہ کتنے گواہ تیار ہوں گے سب سے پہلا گواہ یہ زمین بولو کون زمین جس پر ہم بیٹھے ہیں ہم نے جو گناہ کیا ہے جو اللہ کی نافرمانی کی ہے قیامت کے میدان میں زمین اللہ کے سامنے آ کر بولے گی اگر نمازیں پڑھی ہیں تو زمین آ کر کہے گی الہ العالمین یہ وہ بندہ ہے جو میری پشت پر ہر وقت سجدے کیا کرتا تھا جو میری پیٹھ پر ہر وقت سجدے کیا کرتا تھا اور اگر اسی زمین پر ہم نے زنا کیا ہے اسی زمین پر ہم نے چوری کی ہے اسی زمین پر ہم نے جھوٹ بولا ہے تو وہ زمین کا ٹکڑا قیامت کے میدان میں اللہ کے سامنے آئے گا اور بول کر گواہی دے گی
आप सुष्टंद जमीन कैसे बोलेंगे? अल्लाह जुबान में बोलने की ताकत पैदा करे तो जमीन में नहीं कर सकता। और कुरान करीम में फरमाए तीसरे बारे में क्या फरमाते हैं, मैदान में जमीन आकर अल्लाह के सामने गवाही देगी, इलाहुल आलमीन ये वो बंदा है जो मेरी पुश्त पर नमाजें पढ़ने वाला था, मेरी पुश्त पर इबादत करने वाला था, और अगर नाफरमानी करके जिंदगी गुजारी है तो यही जमीन कयामत के मैदान में आकर कहेगी इलाहुल आलमीन ये वो बंदा है जो हर वक्त मेरी पीठ पर गुनाह किया करता था। तो सबसे पहला गवाह कौन है भाई? जमीन। दूसरा गवाह हमारे दाएं बाएं फरिश्ते, फरिश्ते ना एक इंसान के साथ दो फरिश्ते हैं। कुरान करीम में फरमाया कि रोमन कातिबीन यालमून मा तफालून, हम जो भी अमल करते हैं नेक करते हो या बुरा करते हो लिखने वाले लिख रहे हैं। तो कयामत पे दूसरा गवाह कौन होगा भाई? ये फरिश्ते, दाएं बाएं फरिश्ते। तीसरा गवाह कुरान करीम में मौजूद है क्या? वइदा सुहुफ़ नुशिरत, नामाए अमल उड़ाया जाएगा। स्टूडेंट लोग दुनिया में एग्जाम देते हैं तो इंतजार रहता है कि हम कौन से नंबर पर कामयाब हुए, बोलो इंतजार रहता है कि नहीं रहता? हम कामयाब हुए या नाकाम हुए अल्लाह हर एक को कामयाब करे, दुनिया के एग्जाम में भी कामयाब करते हैं, आखिरत के एग्जाम में भी कामयाब करते हैं। तो इंतजार रहता है कि हम कामयाब हुए या नाकाम हुए। तो कयामत के मैदान में भी नामाए अमल उड़ाया जाएगा, रिजल्ट आउट होगा, उस वक्त इंतजार रहेगा। हमने दुनिया की जिंदगी इम्तिहान का थी, उस इम्तिहान में हम कामयाब हुए हैं या नाकाम हुए हैं, और कामयाबी की दलील क्या होगी? नामा अमल कहाँ मिलेगा भाई? दाएं हाथ में मिलेगा, सीधे हाथ में मिलेगा। कहाँ मिलेगा? कुरान करीम में फरमाया फअम्मा मन उतिया किताबहु बियमीनी फयकूलु हाउम उक्रऊ किताबिया इन्नी ज़नन्तु अन्नी मुलाकिन हिसाबिया फहुवा फी ईशतिन राधिया फी जन्नतिन आलिया कुतूफुहा दानिया कुलू वश्रबू हनीअन बिमा असलफ्तुम फिल अय्यामिल खालिया। जिनके सीधे हाथ में नामा अमल मिल जाएंगे वो कयामत के मैदान में बहुत खुश हो जाएंगे, और खुश होकर लोगों को बताएंगे देखो अल्लाह ने मुझे कामयाब कर दिया, अल्लाह ने मुझे पास कर दिया। अब अल्लाह फरमाएंगे मेरे बंदे तूने दुनिया की जिंदगी मुझसे डर कर गुजारी है, गुनाहों से बचकर गुजारी है, जन्नत तेरा इंतजार कर रही है, तूने दुनिया में हराम कामों से बचता रहा है तो हराम को छोड़कर जिंदगी गुजारी है, मेरे नाफरमानी कामों वालों को तूने छोड़कर जिंदगी गुजारी है, जा जन्नत की नेमतें कुलू वश्रबू हनीअन बिमा असलफ्तुम फिल अय्यामिल खालिया, जन्नत की नेमतें तेरा इंतजार कर रही है। अल्लाह से रमजान में दुआ करूँ हम सबको जन्नतुल फिरदौस नसीब फरमा दे, लेकिन अल्लाह हिफाजत फरमाए, अल्लाह हिफाजत फरमाए जिनका नामा अमल उनको उल्टे हाथ में मिला। बोलो कहाँ मिला? बाएं हाथ में मिला। तो क्या होगा? وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةَ مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَهْ هَلَكَ عَنِّي سُلْطَانِيَهْ۔ قرآن کریم میں فرمایا جن لوگوں کا نام عمل ان کو الٹے ہاتھ میں مل گیا قیامت کے میدان میں پچھتائے گا ہائے میرا نام नमाजों को छोड़ता था, दुनिया कमाने के चक्कर में मैं रमजान के रोजों को छोड़ता था, दुनिया के नफे के चक्कर में मैं मस्जिदों से दूर रहता था, माल की वजह से लोग मुझे झुक झुक कर सलाम करते थे, लेकिन आज मेरा माल काम ना आया, अलकानी सुल्तानिया, दुनिया में मेरी बड़ी बादशाह थी, मेरी बड़ी इज्जत थी, लेकिन आज बादशाह काम ना आई। तो कयामत पे तीसरा गवाह कौन है भाई? नमाय अमल। बोलो कौन है? कुरान करीम में वइदा सुहुफ़ नुशिरत, नमाय अमल उड़ाया जाएगा। पहला गवाह जमीन, दूसरा गवाह किरामन कातिबीन फरिश्ते, तीसरा गवाह नामे अमल, चौथा गवाह कुरान करीम में बड़ा अजीब बयान फरमाया है। अक्सर नौजवान लोग इस सूरत को पढ़ते भी है, सूरह यासीन। सूरह यासीन हमारे उस्मान भाई ने सूरह यासीन सुनने को कहा है,
सूरह यासीन सुनाना चाहते हैं आपको। यही सूरह यासीन में अल्लाह कयामत के मैदान में बंदे से कहेंगे, क्या कहेंगे मेरे बंदे, तूने फला वक्त में ये गुनाह किया। क्या कहेंगे? तूने फला वक्त में ये गुनाह किया, तूने मेरी ये नाफरमानी की, तूने मुझे फला वक्त में इतना नाराज किया। लेकिन बंदा डर के मारे, अल्लाह के जलाल के मारे, अल्लाह के गुस्से के मारे कहेगा, अल्लाह मैंने कोई गुनाह नहीं किया है, अल्लाह मैंने कोई गुनाह नहीं किया है। चूंकि दुनिया में झूठ बोलने की आदत थी, कयामत के मैदान में भी अल्लाह के सामने बंदा झूठ बोलेगा तो उस वक्त अल्लाह क्या फरमाएंगे, मेरे बंदे अच्छा तूने कोई गुनाह नहीं किया। अल्लाह फरमाते अल्यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम, सूरह यासीन में मौजूद है, अल्यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। अल्लाह फरमाते मेरे बंदे आज मैं तेरे मुंह पर लॉक कर दूंगा, क्या कर दूंगा, लॉक कर दूंगा, मोहर लगा दूंगा, और तेरे हाथ पांव मुझसे बातें करने लगेंगे। और यही हाथ कयामत के मैदान में और यही पांव कयामत के मैदान में अल्लाह के सामने भूल कर गवाही देंगे, इलाहुल आलमीन ये वो हाथ है कि इन हाथों से अल्लाह के कुरान को पकड़ा था, इन हाथों से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की किताबों को पकड़ा था। लेकिन अगर यही हाथों ने नाजायज काम किए होंगे तो हाथ बोल बोल कर गवाही देंगे, इलाहुल आलमीन ये वो हाथ है जो किसी गैर महरम औरतों के हाथ को पकड़ने वाले थे। कयामत में हर अमल की गवाही होगी, पांव बोलकर गवाही देंगे, इलाहुल आलमीन ये वो पांव है कि जब अजान की आवाज आती थी अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर हय्या अलस सला हय्या अलस सला हय्या अलल फला हय्या अलल फला, तेरी आवाज अजान की आवाज को सुनकर, मुअज्जिन की आवाज को सुनकर ये पैर मस्जिद की तरफ चलने वाले थे, ये पांव मस्जिद की तरफ चलने वाले थे, वो बोल कर गवाही देंगे। और अगर ये पांव नाजायज चीजों जगहों पर गए होंगे, नाजायज महफिलों में गए होंगे तो पांव बोल कर गवाही देंगे, इलाहुल आलमीन ये वो पैर है, ये वो पांव है कि जो हर वक्त नाजायज जगहों पर जाया करते थे, कभी मस्जिद की तरफ नहीं आया करते थे। और कुरान करीम के 25वें पारे में तो बड़ी जबरदस्त बात बयान फरमाई, हत्ता इदा मा जाऊहा وشهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون। अल्लाह फरमाते कयामत के मैदान में उसकी आंखें खोलकर गवाही देगी, बोलो कौन, आंखें खोलकर गवाही देगी, उसके कान खोलकर गवाही देंगे, बदन का हर हर हिस्सा खोलकर गवाही देगा, ये आंखों से अल्लाह के कुरान को देखा था या नाजायज चीजों को देखा था, मोबाइल में नाजायज चीजों को देखा था, आंखें कयामत के मैदान में बोल बोल कर गवाही देगी, इन इन कानों से अल्लाह के कुरान को सुना था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों को सुना था, या ये कान हर वक्त गाने सुनने के आदि थे, कयामत के मैदान में बोल बोल कर गवाही देंगे, बदन का हर टुकड़ा हर हिस्सा बोल बोल कर गवाही देगा। कयामत के मैदान में बोलो बंदा घबरा जाएगा, परेशान हो जाएगा, अरे हाथ ने जिंदगी में कभी बोला है, बोलो हाथ जो गुनाह करता है कभी बोलते हैं, आंख जो गुनाह करती कभी आपने आकर घर पर आकर कहा कि भाई मैं बदनसीब करके आई हूँ, कभी आपने बोला है, कान ने कभी कहा कि मैं झूठ सुनकर आया हूँ, आज तक दुनिया में कोई हाथ पांव बोले नहीं है। लेकिन कयामत के मैदान में जब बंदा देखेगा कि उसके हाथों में से आवाज आ रही है, उसके पैरों में से आवाज आ रही है, उसके कान में से आवाज आ रही है, उसकी आंखों में से आवाज आ रही है, तो कयामत के मैदान में अपने आता से कहेगा वह कौन शहीदों अलैना, अरे मेरे बदन के आता तुम तो जिंदगी में कभी बोले नहीं हो और आज तुम मेरे खिलाफ गवाही दे रहे हो। हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस आदमी पर मुझे हंसी आती है, देखो हमारे नबी का फरमान सच्चा है, बोलो सच्चा है कि नहीं, अल्लाह का कुरान सच्चा है, फरमाया कि उस आदमी पर मुझे हंसी आती है, उस आदमी पर मुझे हंसी आती है कि कयामत के मैदान में आएगा, अल्लाह कहेंगे मेरे बंदे तूने गुनाह किया है, हाथ पांव उसके बोलकर जवाब देंगे, अरे आंखें बोलकर गवाही देगी, कान बोलकर गवाही देंगे, उस वक्त वो अपने बदन के आधा से कहेगा हाय तुम्हारा नाश हो जाए, तुम हलाक हो जाओ, मैंने तुम्हारी सआदत के लिए तुम्हें खुश करने के लिए गुनाह किया था और आज तुम मेरी अल्लाह के सामने कंप्लेन कर रहे हो, मेरी शिकायत कर रहे हो, हाथ पांव शिकायत अल्लाह के सामने करेंगे ना भाई,
लेकिन कुरान करीम में क्या फरमाया, वकालू लिजुलूदिहिम लिमा शहीदतुम अलैना, वो अपने हाथ पांव से कहेगा, उसके हाथ पांव खोलकर गवाही देंगे, अरे बंदे तेरी अकल मर गई है, तुझे इतनी भी अकल नहीं है कि जो खुदा जुबान में बोलने की ताकत पैदा कर सकता है, क्या वो हाथ पांव में बोलने की ताकत पैदा नहीं कर सकता। قَالُوا أَنْتَقَ اللَّهُ الَّذِي أَنْتَقَ كُلَّ شَيْءٍ, हाथ पांव को भी अल्लाह बोलने की ताकत दे सकता है। मुझे ये बात सुनाकर आपको सुनाना ये है कि यही बात हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को सुनाई, यही कुरान करीम की आयतें सहाबा किराम को सुनाई, तो सहाबा किराम की जिंदगी में तो डर जबरदस्त था। बोलो, अल्लाह का खौफ था कि नहीं था, अल्लाह का डर था कि नहीं था। एक सहाबी है, सारी रात सोए नहीं है, सारी रात करवटें बदलने में गुजार दी, बेटी ने देख लिया कि अब्बा को सारी रात नींद नहीं आ रही है, सारी रात सोए नहीं है, जब बेटी जाग रही होगी तभी तो अपने अब्बा को देखा होगा, पूछा अब्बा जान सुबह में, अब्बा से सुबह में पूछ रही है बेटी, अरे अब्बा जान आप पूरी रात सोए नहीं, मैं देखती रही कि आप करवटें बदल रहे हैं, आपको नींद नहीं आ रही है, आखिर क्या वजह है। फरमाने लगे वो साहबी कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से कब्र के अज़ाब को सुन लिया है, जहन्नम के अज़ाब को सुन लिया है, कैसे नींद आए। उनकी जिंदगी तो डर वाली थी, उनकी जिंदगी तो खौफ वाली थी, हर वक्त आखिरत उनके सामने रहती थी। अब यही बात सहाबा इकराम से हमारे नबी ने फरमाई तो सहाबा इकराम कहने लगे, अल्लाह के नबी कयामत के मैदान में ये मंजर होगा, हमारे खिलाफ जमीन गवाही देगी, हमारे खिलाफ ये नामा अमाल गवाही देंगे, हमारे खिलाफ फरिश्ते गवाही देंगे, हमारे खिलाफ हमारे हाथ पांव गवाही देंगे। अल्लाह के नबी, इन गवाहों से बचने का रास्ता क्या है? असल तो हमें ये मालूम करना है इन गवाहों से बचने का रास्ता क्या है। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन ताब क़बल अन तत्लुअ शम्स मिन मग़रिबिहा ताब अल्लाहु अलैहि, फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन गवाहों से बचने का रास्ता है ये कि अल्लाह के सामने माफी मांग लो, अल्लाह के सामने तौबा कर लो, अल्लाह तुम्हारे मरने से पहले तौबा कर लोगे, तुम्हारे तमाम गुनाहों को माफ कर देगा। अब हमें तौबा करनी है, बोलो कब करनी है? मरने से पहले। बोलो कब करनी है? मरने से पहले। बताओ मौत कब आएगी? नहीं मालूम तो कब करनी चाहिए? अभी करनी चाहिए, इसलिए कि मौत का कोई पता नहीं है किस वक्त हमें मौत आ जाए, मौत का कोई भरोसा नहीं है। कल जुमा में इंशाल्लाह मौत पर मुफस्सल बातें सुनेंगे इंशाल्लाह, लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों तौबा हमें करनी है, तौबा करनी चाहिए। तौबा से अल्लाह से ताल्लुक जुड़ता है, अल्लाह से रिश्ता कायम होता है, और जब तक इंसान गुनाहों से तौबा नहीं करता है तब तक नेक अमल की तौफीक उसे नहीं होती है। तौबा के बारे में आपने हमारे भाई से भी सुना था, गुनाहों की नहुसत ये होती है, छोटा सा गुनाह हम समझे लेकिन उसकी नहुसत बहुत बड़ी होती है, इसलिए कि आग का अंगारा अगर जो छोटा भी हो ना तो जलाने के लिए पूरे घर को काफी हो जाता है, जलाने के लिए पूरे घर को काफी हो जाता है। इसी तरीके से छोटा गुनाह भी बहुत बड़ा होता है। हम समझते हैं कि बहुत इजी गुनाह है, ये बहुत आसान है, मेरे प्यारो इजी और आसान नहीं है बल्कि बहुत मुश्किल है। हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान गुनाह करता है, अल्लाह की नाफरमानी करता है, तो गुनाह की नौसत यह होती है कि उसके गुनाह करने की वजह से उसके दिल में एक काला दाग, एक सिया धब्बा लग जाता है। अगर वो तौबा नहीं करता है, दूसरा गुनाह करता है, दूसरा काला दाग लगता है, इसी तरीके से गुनाह करता रहता है, तीसरा काला दाग लगता है, यहाँ तक कि गुनाह करने की आदत बन जाती है। अब गुनाह कर करके उसका पूरा दिल काला हो जाता है, जिसका नतीजा ये होता है कि नेक अमल की तौफीक उसे नहीं होती है, अल्लाह का कुरान दिलों पर असर नहीं करता है, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को सुनता है लेकिन दिलों पर असर नहीं होता है। तो हम चाहते हैं भाई हमारा दिल बन जाए, बोलो बनाना चाहते हो दिल को? अल्लाह से तौबा करोगे इंशाअल्लाह। एक बात तो फाइनल और तयशुदा कि हम सब गुनहगार हैं, मैं भी गुनहगार, आप भी गुनहगार, अरे है कि नहीं मेरे प्यारे दोस्तों? हम सब गुनहगार हैं, इसलिए कि हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लुकुम खताउन, ए मेरे सहाबा तुम सब के सब गुनहगार हो। तो जब सहाबा किराम से बात कही जाए कि तुम सब के सब गुनहगार हो, तो क्या मेरे दोस्तों मैं और आप गुनहगार नहीं हो सकते? अरे बोलो, हो सकते कि नहीं हो सकते? लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, खैरुल खताईन अत्तौवाबून अलमुस्तगफिरून, सबसे अच्छा गुनाह करने वाला वो है, सबसे अच्छा माफ़
नाफरमानी करने वाला वो है जो गुनाह करने के बाद अल्लाह के सामने माफी मांगने वाला हो, अल्लाह के सामने रोने वाला हो। आज दुनिया का मामूल, दुनिया का माहौल देखो, दुनिया का रूल्स देखो, दुकान का सेठ नाराज होता है तो मनाना बड़ा मुश्किल मालूम होता है, हमारा दोस्त नाराज होता है तो मनाना बड़ा मुश्किल मालूम होता है, हमारा भाई नाराज होता है तो मनाना बड़ा मुश्किल मालूम होता है। लेकिन अल्लाह फरमाते मेरे बंदे मैं तो बड़ा रहीम हूँ, मैं तो बड़ा करीम हूँ, अगर मैं तुझसे नाराज हो जाऊँ, अगर मैं तुझसे रूठ जाऊँ तो तू मेरे सामने रो ले। अल्लाह फरमाते जब कोई बंदा मेरे सामने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद याद है, जब कोई बंदा अल्लाह के सामने रोता है उसकी आंखों से आंसू के कतरे गाल पर आने से पहले अल्लाह फरमाते मेरी इज्जत की कसम मैं उसके सारे गुनाहों को माफ कर देता हूँ और मुझे कोई परवाह नहीं उसके गुनाहों को माफ करने के बाद। दुनिया वाले माफ करते हैं तो दिल में महल बाकी रखते हैं, दिल में दुश्मनी बाकी रखते हैं। अरे तुझे माफ करने जैसा तो था नहीं, लेकिन जा तू माफी मांगने आया, माफ कर दिया, यही होता है ना दिल में। लेकिन परवरदिगार आलम का मामूल क्या है, अत्ताइबु मिनल दंब कमल्ला दंबल, कितने भी बड़े बड़े गुनाह कर दिए, सीना कर लिया, शराब पी ली, झूठ बोल लिया, किसी पर इल्जाम लगाए, बदनजरी कर ली, लेकिन दिल से अल्लाह से माफी मांग ली। अल्लाह फरमाए मेरे बंदे तू पाक और साफ हो गया है, अल्लाह से माफी मांगोगे इंशाअल्लाह। कुरान करीम में फरमाया बोल या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम, कुरान करीम का खिताब भी कितना मीठा है, अल्लाह अपने बंदों से कितनी मोहब्बत करते हैं। फरमाया मेरे महबूब इस आयत का तर्जुमा जरा तवज्जो से सुनना, अल्लाह हम सबको माफी मांगने की तौफीक नसीब फरमा दे। फरमाया मेरे महबूब हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बंदों को बदला दो। जब बाप अपने बेटे से कहता है मेरे बेटे, तो उसमें मिठास ज्यादा रहती है, और नाम लेकर कहे तो कुछ मिठास नहीं रहती, मेरे बेटे ऐसा ना करो, मेरे बेटे ऐसा ना करो, तो उसमें कितना जबरदस्त मिठास है। अरे है कि नहीं मिठास। अल्लाह भी अपने बंदों से कहते हैं या इबादी, क्या कह रहे मेरे बंदे, यूं नहीं कहा कि तुमने गुनाह करने के बाद तुम मेरे नहीं रहे हो, अभी भी मेरे हो, चाहे तुमने नाफरमानियां कर ली है, तुम नाफरमानी कर करके थक गए हो। कौन से बंदे रातों को तहज्जुद में उठने वाले नहीं, दिन को नमाज पढ़ने वाले नहीं, रात को नमाज पढ़ने वाले नहीं, हर वक्त गफलत भरी जिंदगी गुजारने वाले, हर वक्त गुनाह करने वाले बंदों को समझाओ तुम मेरे हो, मुझसे तुम्हारा रिश्ता टूटा नहीं है। या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला बड़े जबरदस्त नबी गुजरे, अल्लाह से बातें करते थे कि नहीं करते थे, बोलो करते थे ना। कुरान करीम में फरमाया वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, मैं मूसा अलैहिस्सलाम से बातें करूं और मूसा अलैहिस्सलाम मुझसे बातें करें। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा अल्लाह से सवाल कर लिया, इलाहुल आलमीन मैं इस बस्ती का सबसे बड़ा गुनहगार देखना चाहता हूं। क्या सवाल किया? मैं इस बस्ती का सबसे बड़ा गुनहगार देखना चाहता हूं। अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी मूसा फुला वक्त में फुला जगह पर चले जाओ, वो इस बस्ती का सबसे बड़ा गुनहगार नहीं बल्कि पूरी दुनिया का सबसे बड़ा गुनहगार है। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम चले गए जो अल्लाह ने जगह बताई थी, जो वक्त बताया था, तो जाकर क्या देखते हैं, आपको कूलर चालू करने के लिए बुलाया, तो बस रहने दो, तो सबका ध्यान आपकी तरफ मुतवज्जो होता। क्या कह रहा था मैं, दुरूद शरीफ पढ़ो अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व नबी उम्मी व अला आलिहि व सल्लम तस्लीमा व अस्तगफिरुल्लाह। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने सवाल किया, क्या सवाल किया, मैं इस बस्ती का सबसे बड़ा गुनहगार देखना चाहता हूँ। अल्लाह ने फरमाया फुला वक्त में फुला जगह पर चले जाओ, वो इस बस्ती का सबसे बड़ा गुनहगार नहीं बल्कि पूरी दुनिया का सबसे बड़ा गुनहगार है। अब मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वहां पर पहुंचे तो क्या देखते हैं, एक बाप और उसका छोटा सा बच्चा बाप का हाथ पकड़े हुए आ रहे हैं। कौन है? बाप और छोटा सा बच्चा बाप का हाथ पकड़े हुए आ रहे हैं। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने तो देख लिया,
इसलिए कि बेचने वाला कौन है? थक गए आप लोग? थके हो तो बंद कर दो, इसलिए कि आपसे ज्यादा थका हुआ मैं हूं। बंद कर दो मेरे ऊपर कि ये बात खत्म करके बंद कर दो। देखा बाप और बेटा उंगली पकड़ के, हजरत मूसा ने देख लिया। अब हजरत मूसा फिर पहाड़ पर अल्लाह से बातें करने के लिए, अल्लाह मैंने गुनहगार को तो देख लिया, अब ये बता कि मैं इस बस्ती का सबसे बड़ा वली देखना चाहता हूँ, वली कौन है? मेरी बस्ती का सबसे बड़ा वली कौन है? इसलिए कि मैं तो नबी हूँ, मेरे बाद मकाम वली का है, वली कौन है? अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी फुला रास्ते पर चले जाओ जहाँ पर तुम कल गए थे, और उसी वक्त पर जो नजर आए वो इस बस्ती का वली नहीं बल्कि पूरी दुनिया का सबसे बड़ा वली। अब हजरत मूसा ने चलो थोड़ा मान ही गए बल्कि कहाँ गए? गुसल करने के लिए। बोलो कहाँ गए? गुसल करने के लिए। क्यों? वली की मुलाकात करनी है, इसलिए साफ सुथरे कपड़े पहन लिए गुसल करके, इसलिए आज मुलाकात किसकी करनी है। और हजरत मूसा दिल में सोच रहे हैं आज तो उससे मुसाफा करूंगा, उसको अपने सीने से लगाऊंगा, उससे वहां लगा करूंगा। लेकिन क्या देखते हैं? वही बाप और बेटा जो कल आए थे आज भी वही आ रहे हैं। हजरत मूसा सोचने लगे इसका हाथ चूमूं, इससे मुसाफा करूं, इसको अपने सीने से लगाऊं। हजरत मूसा को कुछ समझ में, हजरत मूसा फरमाते मुझे कुछ समझ में नहीं आया, मैंने न इससे मुसाफा किया, न इसको सीने से लगाया, न इससे मुआनका किया। हजरत मूसा सीधे पहाड़ पर अल्लाह से बातें करने के लिए, अल्लाह मुझे कुछ समझ में नहीं आया, 24 घंटे पहले तो ये सबसे बड़ा गुनहगार तूने बताया और 24 घंटे बाद तूने सबसे बड़ा वली बता दिया, अब क्या वजह है? तूने 24 घंटे में उसको अपना वली कैसे बना दिया? अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी मूसा यही तो बात है, अल्लाह को तौबा बहुत पसंद है, अल्लाह को तौबा बहुत पसंद है। जब हजरत मूसा ने यह सवाल किया होगा, अल्लाह ने गुनहगार बताया होगा, तो अंदाजा लगा उसने कितने गुनाह किए होंगे कि उसी गुनहगार को अल्लाह ने बताया होगा। करीब आ जाओगे जगह बीच में न छोड़। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पूछ रहे थे मुझे कुछ समझ में नहीं आता। आपको मालूम है पांच मरतबा छोटे छोटे बच्चों को बोलने की आदत बहुत ज्यादा होती है। छोटा बच्चा कुछ बोलता है, माँ बाप उसकी हाँ में हाँ मिलाते हैं, हाँ बेटा ऐसा है, वो बेटा कुछ बोलता है, हाँ बेटा ऐसा है, तो पांच मरतबा माँ बाप भी परेशान होकर कहते हैं बेटा तू अपनी जुबान कब बंद करेगा, तू अपनी जुबान कब बंद करेगा। तो उसके साथ बच्चा था, बोलो बच्चा था कि नहीं था? बच्चे ने बाप से पूछा बाप वो पहाड़ नजर आया, पहाड़ समझते हो? माँ आधा ये क्या है? अब्बा ने कहा आधा जबल ये पहाड़ है। अब बेटे ने पूछा अब्बा ये पहाड़ बहुत भारी है, भाई जगह पूर करो, ये पहाड़ बहुत भारी है? तो बाप ने कहा हाँ बेटा बहुत भारी है। तो बेटे को बोलने की आदत थी, बेटे ने पूछा अब्बा पहाड़ बहुत भारी, पहाड़ से भारी कोई चीज है? तो बाप ने कहा हाँ बेटा पहाड़ से भारी जमीन है, इसलिए कि जमीन ने पहाड़ को भी उठाए हुए है। फिर बेटे ने पूछा अब्बा पहाड़ से भारी जमीन, जमीन से भारी कोई चीज है? उसको तो बोलने की आदत थी ना भाई। तो क्या जमीन से भारी दरिया, इसलिए कि इसने जमीनों को भी फाड़ कर रास्ते बना दिए हैं? फरमाया अब्बा पहाड़ से भारी बोलो जमीन, जमीन से भारी दरिया, दरिया से भारी कोई चीज है? बाप ने कहा हाँ बेटा दरिया से भारी आसमान, इसलिए कि आसमान ने जमीन को भी साया दिया, पहाड़ को भी साया दिया, दरिया को भी साया दिया। फिर बेटा पूछा अब्बा पहाड़ से भारी बोलो, पहाड़ से भारी जमीन, जमीन से भारी दरिया, दरिया से भारी आसमान, आसमान से भारी कोई चीज है? अब बाप की आंखों में आंसू आए हैं और बाप ने कहा हाँ बेटा आसमान से भारी तेरे बाप का गुनाह, आसमान से भारी तेरे बाप का गुनाह है कि इस जमीन पर हर वक्त अल्लाह की नाफरमानी की है, इस जमीन पर हर वक्त अल्लाह को नाराज किया है, इस जमीन पर हर वक्त अल्लाह को नाराज करने वाले काम किया है। लेकिन छोटा सा बच्चा उसको क्या पता गुनाह क्या होता है? तो बेटे ने फिर सवाल कर लिया अब्बा पहाड़ से भारी जमीन, जमीन से भारी दरिया, दरिया से भारी आसमान, आसमान से भारी आपका गुनाह, आपके गुनाह से भारी कोई चीज है? तो बाप ने कहा हाँ बेटा मेरे गुनाह से भारी मेरे खुदा की रहमत है,
मेरे खुदा की मगफिरत है। अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी मूसा, उसका ये जवाब, उसने मेरी रहमत पर उम्मीद रख ली, उस रहमत पर उम्मीद रखने के सदके मैंने उसके गुनाहों को भी माफ फरमा दिया और उसको अपना वली बना दिया है। तो मेरे प्यारों, जो अल्लाह की रहमत पर भरोसा कर जाए अल्लाह उसको वली बना देते हैं, जो अल्लाह से माफी मांग ले अल्लाह उसको नहीं बनाएगा। नहीं, आज हम दुनिया में परेशान है भाई, लोग सोचते हैं कि हमें हमारे घर वालों ने परेशान किया, कोई सोचता है मुझे अपने कारोबार ने परेशान किया। हमारे अकाबिर उलमा में हजरत मौलाना ज़ुल्फ़िकार साहब नक्शबंदी दामत बरकातुहुम, अल्लाह इनके इल्म व अमल उम्र तक्वा परहेज़गारी में खूब खूब बरकत नसीब फरमाए, वो फरमाते किसी को किसी ने परेशान नहीं किया, हर एक को उसके गुनाहों ने परेशान किया। आज जब हम परेशान हैं वो हमें किसी ने परेशान नहीं किया, मैं परेशान हूँ तो मुझे किसी ने परेशान नहीं किया, मैंने अल्लाह की नाफरमानी की है जिसका नतीजा ये है कि मुझे मेरे गुनाह परेशान कर रहे हैं। हम सोचते कि मुझे फुला ने परेशान किया, मुझे फुला ने परेशान किया, मुझे किसी ने भी परेशान नहीं किया, मुझे मेरे गुनाहों ने परेशान किया। मुझे किसने परेशान किया है, हर एक इंसान को ये सोचना चाहिए मुझे मेरे गुनाहों ने परेशान किया है। अगर हम अल्लाह से ताल्लुक कायम कर ले, गुनाहों से माफी मांग ले। अब माफी मांगने का मैं आपको मतलब समझाता हूँ, माफी किसे कहते हैं। अल्लाह के सामने माफी मांगने का मतलब क्या है, माफी मांगने का मतलब ये नहीं कि तुम दुकान का कारोबार छोड़ दोगे, ये मतलब कारोबार में जाना छोड़ दोगे, सिर्फ 24 घंटे मस्जिद में रहोगे, ये मतलब बस जो गुनाह हुए हैं अल्लाह से सच्चे दिल से माफी मांगो और आइंदा उस गुनाह को न करने का पक्का इरादा करने का नाम माफी है। एक मर्तबा हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला, आपने सुना होगा फारूक आजम का गुस्सा बहुत जबरदस्त, बोलो सुना है कि नहीं सुना, बड़े जलाली मिजाज थे, गुस्सा बड़ा जबरदस्त था। हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला किसी रास्ते से गुजर रहे हैं, सामने एक शख्स आ रहा है, हजरत फारूक आजम गुजर रहे, सामने से एक शख्स आ रहा है और उसके हाथ में शराब की बोतल है। किसकी बोतल है? फारूक आजम शराब की बोतल देखे, पता नहीं उसका क्या हल कर देंगे, क्योंकि गुस्सा बड़ा जबरदस्त था, जलाल बड़ा, बोलो ना, जलाल बड़ा जबरदस्त था, गुस्सा बड़ा जबरदस्त था। और वो दिल दिल में बहुत घबरा गया, अल्लाह क्या हो जाएगा मेरा, ये उमर सामने से आ रहे हैं, मेरे हाथ में शराब की बोतल है, करूँ क्या करूँ। दिल से अल्लाह से माफी मांग ली, अल्लाह उमर के गुस्से से मुझे बहुत डर लगता है तो मुझे माफ फरमा दे, अल्लाह आइंदा कभी भी शराब नहीं पीऊंगा, कभी भी शराब के करीब नहीं जाऊंगा। अब हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला करीब आए, वो तो सोचता था कभी फारूक आजम मेरी पिटाई शुरू कर देंगे, उनके हाथ में दुरा इससे कि शराब हराम, बोलो हराम है कि नहीं है, अरे बोलो शराब हराम है कि नहीं है। अब ये नाजायज चीज को मेरे हाथ में देखकर फौरन मेरी पिटाई शुरू हो जाएगी, फौरन मुझे मारना शुरू कर देंगे। लेकिन करीब में हजरत उमर ने उसे सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, उसने डरते डरते जवाब दिया वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, डरते डरते जवाब दिया, निकल गए फारूक आजम। उसने शराब को या छुपा दिया, देखते क्या है, दूध की बोतल क्या बनी गई। माफी मांगने से अल्लाह ने क्या कर दिया, शराब को दूध में बदल दिया, कि उमर के गुस्से से जब तुझे डर लगता है तो मैं भी उमर के गुस्से का लिहाज करता हूँ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, गुनाहों से हमारी तकदीर बदल जाएगी इंशाअल्लाह। आज जो हमारी तकदीर बिगड़ गई है वो इंशाअल्लाह बन जाएगी, हम तौबा करेंगे तो इंशाअल्लाह। बोलो बनेगी कि नहीं बनेगी, बनेगी इंशाअल्लाह। इस तरह से माफी मांगने का खास तौर पर इस्तेमाल करो। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला के जमाने का ही वाकया है, मौलाना जलालुद्दीन रूमी ने इस बात को लिखा है कि गाना गाने वाला, समझते गवैया जो गाना गाता है, गाना गाने वाला गाना गाता था और उसका कारोबार यही था कि गाना गाकर लोगों से पैसे कमाता था और अपना गुजरान चलाता था, अपना पेट भरता था। वैसा हुआ कि बुढ़ापा आ गया, अब बुढ़ापे की उम्र में आवाज भी खराब हो गई, अब न उसके सुनने वाले रहे, न उसके चाहने वाले रहे, अब भूख ने परेशान किया, प्यास ने परेशान किया, बड़े तंग हो गए वो बूढ़े मियाँ। सारी जिंदगी अल्लाह को नाराज करके गुजारी है, सारी जिंदगी गाना गाकर हराम काम करके गुजारी है। और हजरत अली रजी अल्लाह तआला नौजवानों इस बात को तवज्जो से सुनो, हजरत अली रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि गाना सुनने वाले की जनाजे की नमाज पढ़ाने को मैं तैयार नहीं, इसलिए कि उसकी जनाजे की नमाज इस वजह से मैं नहीं पढ़ाता कि उस पर अल्लाह की लानत बरसती है, कहीं ऐसा ना हो कि उस लानत की छींटे मेरे ऊपर भी आ जाए। आज हमारा एक मिजाज बन गया है,
रात को नींद नहीं आती है। अरे अकाबिर के बयान सुने होते तो बहुत अच्छी बात थी, बस हैंड्स फ्री लगाई, गाना चालू कर दिया, काम करते वक्त भी ये अल्लाह के बंदे, जिस पिक्चर के हीरो की वजह से तू अपना सब कुछ कुर्बान करता है, जिस पिक्चर की फिल्मों को तू देखने के लिए उनकी उनकी मोहब्बत तू करता है, वो हमसे जरा भी मोहब्बत करने को तैयार नहीं होते, वो हमसे जरा भी प्यार करने को तैयार नहीं होते। आज से 4-5 साल पहले 2011 में मैं अहमदाबाद में था, अहमदाबाद में था उस वक्त एक फिल्म बाहर आई थी जिसका नाम सुना है बॉडीगार्ड, आप सब जानते होंगे भाई, नौजवान बहुत खुश होते हैं देखो फिल्म का नाम सुनते बड़े खुश होते हैं। तो उस बॉडीगार्ड में एक रिंग टोन थी, हर नौजवान हमारे इलाके में अपने मोबाइल में वो रिंग रखता था। तो मैंने हमारे एक दोस्त से पूछा कि ये क्या वजह है कि ये रिंग टोन सब रखते हैं अपने मोबाइल में, अजीब सी रिंग टोन है, हर एक के नौजवान में यही रिंग टोन नजर आती। तो उसने कहा मौलाना सलमान खान ने अपने मोबाइल में ये रिंग रखी है, इस वजह से नौजवान ये रिंग रखते हैं। अरे मेरे प्यारे दोस्तों, एक ऐसा आदमी जो लोगों को गुनाहों की तरफ बुलाने वाला, जो लोगों को बर्बाद करने वाला, लोगों के माल को बर्बाद करने वाला, लोगों की जान को बर्बाद करने वाला, उसकी मोहब्बत में उसने जो रिंग टोन रखी, हमने अपने मोबाइल में वो रिंग टोन रख ली, हालांकि हम उससे मोहब्बत करते हैं, वो हम उससे मोहब्बत करते हैं, वो हमारे नाम पर थूकने को तैयार नहीं है। नाम लेने की बात तो दूर की, थूकने को तैयार नहीं है, वो हमारा नाम लेना पसंद नहीं करता। और जिसने सारी जिंदगी हमारे लिए लंबे लंबे सजदे किए, सारी जिंदगी हमारे लिए रोए, सारी जिंदगी हमारे लिए अपने पेट पर पत्थर बांधकर जिंदगी गुजारी, आज तक हमें उससे मोहब्बत करने की तौफीक न हुई, उसका तरीका हमें पसंद ना आया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हमारी मुसलमानी कैसी मुसलमानी के लोगों को बर्बाद करने वाले से मोहब्बत करते हैं। और जो इंसान सारी जिंदगी इस बात की फिक्र में रहा कि मेरा उम्मती जन्नत में चला जाए, उससे मोहब्बत की आज तक हमें फिक्र ना हो। करोगे इंशाल्लाह मोहब्बत, नबी से मोहब्बत उस वक्त तक कायम नहीं हो सकती जब तक कि हम गुनाहों से मोहब्बत करते रहे, जब तक गुनाहों से दिल पाक साफ नहीं होगा तब तक नबी की मोहब्बत दिल में नहीं आ सकती है। तो मैं क्या कर रहा था, क्या बात कह रहा था, वो बूढ़े मियां गाना का कारोबार सारी जिंदगी करके बूढ़े हो गए, अब गाना सुनने वाला कोई ना रहा, फकीरी आ गई, गरीबी आ गई, पैसे नहीं आते थे, अब खाए कैसे, पेट कैसे भरे। एक कब्रस्तान में जन्नतुल बकी कब्रस्तान है मदीना मुनव्वरा में, आप जाओगे अल्लाह आप सबको मदीना की ज़ियारत नसीब फरमाए, मुझे भी बार बार ज़ियारत नसीब फरमाए, आप जाओगे तो देखोगे वो कब्रस्तान में, वो कब्रस्तान में बूढ़े मियाँ चले गए और बूढ़े मियाँ अल्लाह से दुआ मांगना शुरू कर दिया, अल्लाह सारी जिंदगी नाफरमानी की है, सारी जिंदगी तुझे नाराज किया है, सारी जिंदगी तुझे नाराज किया है, सारी जिंदगी शरीयत के खिलाफ काम किया है, हराम काम किया है, अब तो आवाज खत्म हो गई, लोग सुनने वाले न रहे, मुझे भूख ने परेशान कर दिया है, अल्लाह कुछ इंतजाम कर दे, अल्लाह कुछ खाने का इंतजाम कर दे। ये बूढ़े मियाँ कहाँ दुआ मांग रहे जन्नतुल बकी में, और हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु मस्जिद नबी में आराम फरमाए, तशरीफ फरमाए, हजरत उमर के दिल में अल्लाह ने बात डाली कि मेरा एक बंदा मुझे पुकार रहा है, जाओ उसकी मदद को पहुंचो, मेरा एक बंदा मुझे पुकार रहा है, उसकी मदद को पहुंचो। अब मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत फारूक आदम के दिल में जब अल्लाह की तरफ से बात आई, हजरत फारूक आदम बगैर जूते पहने कब्रिस्तान में दौड़े है, तो वो बूढ़े मियां हजरत उमर को देखकर डर गए कि हजरत उमर मुझे पकड़ने के लिए आए हैं, मालूम नहीं मेरी पिटाई करेंगे, लेकिन वो बूढ़े मियां हजरत उमर दौड़े तो बूढ़े मियां भी दौड़ने लगे। हजरत उमर ने फरमाया बूढ़े मियां ठहर जाओ, दौड़ो नहीं, मैं तुम्हें कहीं कुछ सजा देने के लिए नहीं आया, मेरे रब ने मुझे तुम्हारी तरफ भेजा है, मेरे रब ने मुझे तुम्हारी तरफ भेजा है। उस वक्त हजरत उमर ने सुनाया कि देख असल मामला ऐसा है कि मेरे परवरदिगार ने तूने अल्लाह से दुआ मांगी है, अल्लाह ने तेरी दुआ को सुन लिया और मुझे तेरी मदद के लिए यहाँ पर भेजा है, बोल तुझे क्या जरूरत है, तुझे क्या परेशानी है। उस वक्त बूढ़े मियां ने कहा अल्लाह सारी जिंदगी नाफरमानी की, सारी जिंदगी तुझे नाराज किया, एक मरतबा तुझे पुकारा और तुम्हें लब्बैक कह दिया, एक मरतबा पुकारने पर तूने मेरी बात को सुन ली, काश मेरी सारी जिंदगी तेरी इताअत में गुजर जाती, मेरी सारी जिंदगी तेरी फरमाबरदारी में गुजर जाती, बस ये एहसास पैदा हुआ और उसी वक्त तो उनकी जान निकल गई है, अल्लाह को प्यारे हो गए हैं, अल्लाह से माफी मांगकर दुनिया से गए कि नहीं गए मेरे प्यारे दोस्तों। इसलिए एहसास पैदा करो, गुनाह करके अकड़ ना करो मेरे प्यारो, अकड़ना बहुत बुरी चीज है,
बोलो अकड़ना बुरी चीज है कि नहीं? हम नाफरमानी करके अकड़ पैदा करते हैं। अरे नौजवानों, अल्लाह से डरने का एहतमाम करो, अल्लाह से डरो। खुदा पाक की कसम, मौत का कोई लिहाज नहीं है। बोलो लिहाज है? जवानी में मौत आ जाए फाइनल होता है, बुढ़ापे में मौत आए फाइनल होता है। हमारी आंखों के सामने कई हादसा हम देखते हैं, किसी के एक्सीडेंट में हाथ पांव उखड़ जाते हैं, हाथ पांव टूट जाते हैं, कोई दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, फिर हम क्यों अकड़ करें गुनाह करके, क्यों फखर करें? अल्लाह को राजी करने वाले अमल कम से कम नहीं कर सकते? मेरे भाई ने बताया था ना कि हम अल्लाह को राजी करने वाले अमल न कर सके, इबादत गुजार बनने का आसान रास्ता ये है कि गुनाहों से तौबा करो। बस गुनाह को छोड़ो, उसको सही ना समझो, उसको गलत समझो। आपको कोई हाथ में पकड़ता है? क्यों? जला देगी, बर्बाद कर देगी। आग हाथ में पकड़ेंगे, हमारा हाथ जल जाएगा, हाथ बेकार हो जाएगा। मेरे प्यारों, गुनाह इसी तरीके से हमको जहन्नम में जला देगा। अगर हमने गुनाह नहीं छोड़ा, दुनिया की आग बर्दाश्त होती है? बोलो न मेरे प्यारों, गर्मी का रमजान बर्दाश्त होता है, भूखा रहना बर्दाश्त होता है, प्यासा रहना बर्दाश्त होता है, फिर भी हम गुनाह करते जाए, अल्लाह की नाफरमानी करते जाए। हमारे नबी ने जो फरमाया वो हक है, और जहन्नम की आग को कोई पानी नहीं बुझा सकता। जहन्नम की आग को दुनिया का कोई पानी नहीं बुझा सकता, सिर्फ एक पानी बुझा सकता है। बोलो वो पानी से बुझाओगे? वो पानी से आपको बुझाओगे? शाह अब्दुल अजीज देहलवी रहमतुल्लाह अलैह बड़े जबरदस्त वली कामिल गुजरे हैं। उनके जमाने में एक शख्स था, वो बहुत कंजूस और बखील था। कंजूस समझते हो? कंजूस और बखील, यानी अल्लाह ने माल दिया था लेकिन ना माल खुद खर्च करता था, ना अपनी औलाद को खर्च करने देता था। बाज़े मर्तबा इंसान कंजूस होता है लेकिन घर वालों के लिए कंजूस नहीं होता है। अपनी औलाद को तो दिल खोल कर खर्च करने देता है, लेकिन वो तो ऐसा था कि खुद भी खर्च नहीं करता था, न कभी अल्लाह के रास्ते में लूटा था और न कभी अपनी औलाद को खर्च करने दिया। मौत तो हर एक की आनी, बोलो आने की नहीं आने की? अब उसका इंतकाल हो गया, औलाद को बड़ा गुस्सा आ गया, उसके एक बेटे को बड़ा गुस्सा आ गया। वो इतनी सारी अशरफिया बैग भर के जमा की थी, जिसको कहते सोने के सिक्के, बैग भर के जमा किए थे। उसने सोचा कि इसने हमें जिंदगी में कभी खर्च करने नहीं दिए, हम परेशान थे परेशानियों में, हमें कभी उसने खर्च करने नहीं दिया। अब तो ये अशरफिया, ये बैग तू कब्र में साथ में लेकर जा। तो बेटे ने क्या किया? अशरफियों को भी कब्र में साथ में दफन कर दिया। अब गुस्सा था, जोश था, जलाल था। जलाल में उसने ये काम तो कर लिया, लेकिन कुछ दिन गुजरने के बाद फिर फकीरी आई, फिर फकर आया, फकर फाका आया। उस वक्त एहसास हुआ कि वो काम मैंने गलत किया है, काश वो अशरफिया होती तो आज काम आ जाती। क्या सोचा? वो अशरफिया होती तो आज काम आ जाती। लेकिन दिल में एक बात ये भी आ गई कि चलो कब्र में से कौन लेकर गया होगा? रात को अंधेरे में जाता हूँ, लाइट लेकर जाऊंगा, चिराग लेकर जाऊंगा और कब्र को खोल कर वो अशरफिया निकालूंगा। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, क्या लिखा है? अब वो रात को कब्र खोलने के लिए गया है, तो उसने अशरफियों की तो एक थैली रखी थी, बैग रखी थी ने, लेकिन वो अशरफिया उसके बाप के बदन पर इस तरीके से लगी हुई है जैसे औरतें अपने कपड़ों में सितारे लगाती हैं, एक एक करके पूरे बदन पर लग गई है। समझते ना भाई, औरतें अपने कपड़ों में कैसे सितारे लगाती है, इसी तरीके से एक एक करके सारे बदन पर वो अशरफिया लगी हुई थी। एक अशरफी को निकालने के लिए उसने दो उंगली लगाई, कितनी उंगली लगाई? अब वो दो उंगलियों में जलन इतनी जबरदस्त हुई, सोजिश इतनी जबरदस्त हुई, आग इतनी जबरदस्त लगी कि फौरन हाथ खींच लिया और इतनी मुश्किल से कब्र को बंद किया। अब ये हाथ इतना परेशान हो रहा है दो उंगलियों वाला कि दो उंगलियों पर जो आग लगी है, जो सोजिश हुई है, कहीं दही में रखता है लेकिन सुकून नहीं मिलता। वो मलाई होती, मलाई समझते हो ना, मलाई में रखता है सुकून नहीं मिलता, ठंडे पानी में रखता है सुकून नहीं मिलता। अरे कई तबीबों का इलाज करता है लेकिन सुकून मिलता? परेशान हो गया। किसको कहे कि अपने बाप का ये हाल देखकर आया हूँ, किसको कहे कि अपने बाप की हालत देखकर आया हूँ? परेशान होकर शाह अब्दुल अजीज देहलवी रहमतुल्लाह अलैह बड़े जबरदस्त वली कामिल हैं, इनके पास आया और आकर कहने लगा, हजरत मेरे दो ये हाथ में, ये उंगली में बहुत
जबरदस्त आग लग रही है, पता नहीं कोई फोड़ी फुंसी हुई है, कोई सुधर है की जरा पढ़कर दम कर दो। हजरत ने पहली मरतबा पढ़कर दम कर दिया, फरमाया अब आग लग रही है, अब भी परेशानी है। वो कहने लगा अरे हजरत अभी और परेशानी हो रही है। अब हजरत ने दूसरी मरतबा पढ़कर दम कर दिया, फिर पूछा बताओ अब कैसा है, सुकून है या राहत है या आराम है, नहीं है? तो कहने लगा हजरत ने अभी और परेशानी है। तीसरी मरतबा हजरत ने कुछ पढ़कर दम कर दिया, फिर पूछा कि हजरत, फिर पूछने लगे बता अब परेशानी हो रही है? उसने कहा हजरत अभी परेशानी ऐसी की ऐसी है, जरा भी फर्क नहीं हुआ। हजरत ने फरमाया मालूम होता है ये आग, ये तेरे हाथ में कोई सोजिश नहीं है, जलन नहीं है, ये उंगलियों पर जहन्नम की आग लग चुकी है, ये उंगलियों पर जहन्नम की आग लग चुकी है। अब उसने अपने बाप का सारा किस्सा सुनाया, फिर फरमाया कि अल्लाह के वली अब मैं उंगली को शिफा के लिए क्या करूं, कौन से पानी से बुझाऊं इस आग को? अल्लाह के वली ने जवाब दिया था कि इसके लिए दुनिया में कोई पानी नहीं है, वो जहन्नम की आग तो सिर्फ एक पानी से बुझ जाता है। जब तुम चले जाओ कलब के अंदर, तन्हाई में चले जाओ, दो रकात अल्लाह के सामने नमाज पढ़ो और रोना शुरू कर दो, और तुम्हारे आंखों से जो पानी आए उस पानी को उंगलियों पर लगा दो, इसलिए जहन्नम की आग तो सिर्फ आंखों का पानी बुझा सकती है। उसने ऐसा ही किया, उसको शिफा मिल गई, खैर हो गई। तो जहन्नम की आग बड़ी जबरदस्त है, हम गुनाह करके अकल न करे, फखर न करे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि जब कुरान करीम की आयत करीमा नाज़िल हो गई, कौन सी? अफमिन हादल हदीस ताजबून वतदहकून वला तबकून। क्या तुम ऐसे खौफ की बातें सुनकर भी, ऐसे डर की बातें सुनकर भी, ऐसे अज़ाब की बातें सुनकर भी इस कुरान से ताज्जुब करते हो, और तुम्हें रोना नहीं आता, तुम हंसते रहते हो, वतदहकून तुम हर वक्त हंसते रहते हो, आज तक गुनाहों की बातें सुनकर भी तुम्हें रोना नहीं आता है, अल्लाह के कुरान को सुनकर भी तुम्हारे दिल में कोई फर्क नहीं पड़ता है? जब सहाबा किराम ने आयत करीमा सुनी तो इतना रोए, इतना रोए, इतना रोए कि उनके आंखों से आंसू के कतरे निकल कर गाल पर आने लगे। सरकारे दो आलम हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सहाबा किराम को रोते हुए देखा तो खुद भी रोने लगे, और आपने रोते रोते फरमाया वो आदमी जहन्नम में नहीं जाएगा जो अल्लाह के खौफ की वजह से रोया हो, जो अल्लाह के डर की वजह से रोया हो, जो अल्लाह के अदाब की वजह से रोया हो, और वो आदमी जन्नत में नहीं जाएगा जो गुनाह करके भी अकड़ने वाला हो, फखर करने वाला हो, तकब्बुर करने वाला हो, घमंड करने वाला हो। अल्लाह हम सबको रोने वाला बना दे। जहन्नम क्या कम बर्दाश्त कर सकेंगे मेरे प्यारे दोस्तों? एक बात आपको सुनो, एक जबरदस्त नबी का नाम सुना है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, बोलो नाम सुना है कि नहीं सुना? बड़े जबरदस्त नबी गुजरे हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का। किसी बस्ती से गुजर हुआ, किसी इलाके से गुजर हुआ, तो क्या देखते कि उस बस्ती में लंबे चौड़े पहाड़ समझते हो ना भाई, लंबे चौड़े पहाड़ है, और पहाड़ से रोने की, चीखने की, चिल्लाने की आवाज आ रही है। अब हजरत ईसा बड़े परेशान कि पहाड़ में से रोने, चीखने, चिल्लाने की आवाज आ रही है, तो उस बस्ती वालों से पूछा कि रे पहाड़ में से रोने की, चीखने की, चिल्लाने की आवाज कैसे आ रही है? तो बस्ती वालों ने जवाब दिया ईसा अलैहिस्सलाम हमें नहीं मालूम, हम तो जब से यहाँ पर बसे यही आवाज को सुनते आ रहे हैं। अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ कर ली, इलाहुल आलमीन ये पहाड़ का मैं हाल मालूम करना चाहता हूँ, पहाड़ को बोलने की ताकत अता फरमा दे। अल्लाह के लिए कोई मुश्किल है भाई? अल्लाह ने पहाड़ को बोलने की ताकत दे दी। पहाड़ कहने लगा बताओ ईसा तुम मुझसे क्या पूछना चाहते हो? अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने सवाल किया है पहाड़ तू तो बेजान मखलूक है, तुझसे चीखने चिल्लाने की, रोने की आवाज कैसे आ रही है? उस वक्त पहाड़ का जवाब सुनो मेरे प्यारे दोस्तों, पहाड़ क्या कहता है? ए अल्लाह के नबी ईसा मैं वो पहाड़ हूं कि लोग मुझे तराशते हैं यानी काटते हैं, और काट काट कर मेरे भूत बनाते हैं, भूत समझते हो मूर्ति जिसकी पूजा करते हैं, भूत बनाते हैं, मूर्ति बनाते हैं, और लोग उनकी इबादत करते हैं, अल्लाह को छोड़कर उसकी पूजा करते हैं, उसके सामने सर झुकाते हैं। फरमाया अल्लाह के नबी ईसा ये लोग अल्लाह की इबादत को छोड़कर भूतों की बात करते हैं, जिसकी वजह से वो जहन्नम में तो जाएंगे ही जाएंगे, लेकिन मुझे भी डर है कि अल्लाह इनके अमल से मुझे भी आग में न जला दे, इसलिए कि मैंने अल्लाह का फरमान सुना है फतकुन नारल्लती वकूदुन नास वलहिजारा उइद्दत लिलकाफिरीन। अल्लाह फरमाते जहन्नम की आग से बचो इसलिए कि इसका ईंधन इंसान और पत्थर है, दुनिया की आग लकड़ियों से जलाई जाती है, जहन्नम की आग इंसानों से जलाई जाएगी।
और जहन्नम की आग के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसका इतना हिस्सा के सुई के सुराख के बराबर का हिस्सा अगर दुनिया में आ जाए तो सारी दुनिया जलकर राख हो जाए। अंदाज लगाओ यार, बर्दाश्त होगी? अब पहाड़ बेजान है, उसको डरने की जरूरत है? अल्लाह के नबी पर वही आ गई, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी पर वही आ गई, ए ईसा पहाड़ तो बता दो कि तुझ पर तो कोई पकड़ नहीं है, तुझ पर तो कोई अज़ाब नहीं है, तू तो बेजान है, तेरा क्या गुनाह हो सकता है। असल हदीस में किस्सा सुनाकर समझाना ये चाहा है कि देखो पहाड़ है जो इतना मजबूत है जिसको हम उठा ना सके, वो जहन्नम की आग से इतना डरता है, तो हम तो कमजोर इंसान है, सिर्फ पांव में कांटा भी चुभ जाए तो हम परेशान हो जाते हैं, तो नमाजें छोड़कर रमजान के रोजे छोड़कर गुनाह करके हम जहन्नम की आग को कैसे बर्दाश्त करेंगे। इस लिहाज से तय करना है मेरे प्यारे दोस्तों, हमने जो भी गुनाह किया है कयामत के मैदान में उसकी गवाही वाले मौजूद होंगे, उस वक्त तो मेरे प्यारे दोस्तों कुछ भी एहसास करना काम नहीं आएगा। खुदा पाक की कसम, आप कुरान करीम का तर्जमा पढ़कर देखो तो तुम्हें पता चलेगा। अल्लाह फरमाते मोहब्बत से अपने बंदों को समझाते हैं, फिर अल्लाह फरमाते मेरे बंदे तुझे बहुत समझाया, वो कयामत के मैदान में कहेगा अल्लाह एक मोहलत और दे दे, दुनिया में फिर भेज दे, दुनिया में फिर भेज दे, उस वक्त मैं नेक अमल करूंगा, मेरे पास माल भी बहुत है, उसको अच्छे कामों में खर्च करूंगा। लेकिन अल्लाह कहेगा एक सौ फिया वाला तो कर ली मोर, मेरे बंदो अब बकवास बंद कर दो। अल्लाह कहेंगे मेरे बंदो अब बकवास, अब बात करना बंद कर दो, वो मोहलत चली गई है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये दुनिया की जिंदगी मोहलत है, दुनिया की जिंदगी मोहलत है। मैंने आपको बताया अल्लाह कैसे कैसे गुनहगारों को माफ करने के लिए, बोलो अल्लाह ने माफ किया कि ना किया, कैसे कैसे गुनहगारों को माफ़ किया। हम अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, और अल्लाह के नबी ने हमारे लिए सारी ज़िंदगी मांगा है। आप सारी ज़िंदगी उम्मत के लिए रोए हैं, सारी ज़िंदगी उम्मत के लिए परेशान रहे हैं, तो बोलो अल्लाह हमें माफ़ करेगा कि नहीं करेगा? बस दिल से अल्लाह से माफ़ी मांगनी है, दिल से अल्लाह से तौबा करनी है। एक बात आखिरी बता देता हूँ, अगर इजाज़त हो तो मेरे प्यारे दोस्तों, बताओ इंशाल्लाह अमल करोगे? इंशाल्लाह अल्लाह माफ़ करने वाला है, बस ये तय कर लो अल्लाह माफ़ करने वाला है, ये तय है, बिल्कुल फाइनल और तयशुदा बात है, अल्लाह माफ़ कर देगा। मेरे नौजवानों, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, अल्लाह माफ़ कर देगा, बस अल्लाह से सच्चे दिल से माफ़ी मांगने वाले बन जाए। ये बात मैं पहले भी सुना चुका हूँ लेकिन फिर सुनाता हूँ ताकि तौबा करने का एहसास हो। और एक बात याद रखो, नेक अमल नहीं कर सकते मत करो, न कर सको न करो, कोई बात नहीं, तहज्जुद नहीं पढ़ सकते मत पढ़ो, अल्लाह से तौफीक मांगनी चाहिए, अल्लाह पढ़ने की तौफीक नसीब फरमा। इशराक नहीं पढ़ सकते न पढ़ो, अल्लाह से तौफीक मांगनी चाहिए, अल्लाह पढ़ने की तौफीक नसीब फरमा। लेकिन जब नेक अमल नहीं कर सकते हैं तो बुरे अमल भी नहीं करने चाहिए, करने चाहिए भाई, नहीं करने चाहिए? अल्लाह से तौबा करेंगे इंशाअल्लाह। देखो इंसान की फितरत है, गुनाह करता है इंसान, अल्लाह की लाफरमानी करता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी तौबा का इंतजार करते हैं। जैसे माँ बाप कभी गद्दार नहीं हो सकते, औलाद ही गद्दार होती है, सही है गलत है? जब कोई बेटा अपनी माँ से रूठ कर घर से चला जाए, नाराज होके चला जाए, तो माँ हर वक्त उस बेटे के इंतजार में रहती है। कभी कभी हवा से दरवाज़ा हिलता है तो माँ समझती है कि मेरा बेटा तो नहीं आ गया है, यही होता है ना भाई। माँ से रूठ कर वो बेटा निकला है, बाप से रूठ कर वो बेटा निकला है, तो माँ के दिल में अल्लाह ने मोहब्बत हो रखी होती है कि जब दरवाज़ा हवा से भी हिलता है ना तो समझती है दरवाजे के ऊपर जाकर देखो मेरा बेटा तो कहीं नहीं आ गया। इसी तरीके से अल्लाह अपने नाफरमान बंदों की तौबा का इंतजार करते हैं। मेरा बंदा तूने बहुत गुनाह कर दिए, कोई बात नहीं, मेरा दर खुला हुआ है, आ जा माफ़ी मांग ले, माफ़ कर दूंगा। और अल्लाह से माफ़ी मांगने के बाद ज़िंदगी सुकून वाली हो जाएगी, ज़िंदगी इत्मीनान वाली हो जाएगी। इसलिए आज से हम सब तय करें अल्लाह से माफ़ी मांगेंगे इंशाअल्लाह। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में कारून जो बहुत मालदार था, अल्लाह ने उसको बहुत माल दिया था, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लगाया, क्या इल्ज़ाम लगाया? ज़िनाकारी का, बदकारी का। किसी पर हमें तोहमत नहीं लगानी चाहिए, कोई काम की तोहमत जब तक अपनी आंखों से न दिखाओ, अपने कानों से न सुनाओ, तब तक उस पर इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए। और इल्ज़ाम लगाने का गुनाह मैं आपको बताऊं, मिसाल के तौर पर मैंने अगर किसी पर ये इल्ज़ाम लगाया, एक बात आपको समझाने के लिए, हर गुनाह की ये बात है कि फुला की बेटी ऐसी है,
बतौर मिसाल मैंने इल्जाम लगाया कि फुला की बेटी ने ऐसा गलत काम किया है, हालांकि उसने किया था नहीं किया था, उसने नहीं किया था, सिर्फ मैंने दुश्मनी में, जलन में, हसद में इल्जाम लगाया। जब तक मेरी बेटी ऐसा काम न करे तब तक मौत नहीं आती है। आज हम कितने लोगों पर बगैर काम के इल्जाम लगा देते हैं, तो हम लगा देते कभी सोचा तक नहीं, हमने किसी पर इल्जाम लगाया है, हमने किसी पर तोहमत लगाई है, जब तक वो काम हम खुद न कर ले तब तक मौत नहीं आ सकती है। इसलिए किसी पर तोहमत और इल्जाम नहीं लगाना चाहिए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में कारून ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर बदकारी का इल्जाम लगाया, बदकारी की तोहमत लगाई, तो हुआ क्या, हजरत मूसा अल्लाह के सामने रोए, अल्लाह मैं तो तेरा नबी हूँ, तेरा रसूल हूँ, हक का पैगाम पहुँचाने के लिए दुनिया में भेजा गया हूँ, और ये कारून ने मुझे जलील किया है। इज्जत देने वाला कौन है, जलील करने वाला कौन है? अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के सामने रोए, अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी मूसा सजदे से सर को उठा लो, मैंने जमीन को तुम्हारे ताबे बना दिया है, तुम जमीन को जो हुक्म करोगे जमीन करने के लिए तैयार हो जाएगी। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खड़े हो गए और जमीन से कहा ए जमीन कारून को डसा दे, तो कारून चिल्लाने लगा मूसा माफ कर दे, मूसा बचा ले, मूसा माफ कर दे। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने माफ किया कि न बचाना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बस में था। फिर जमीन से कहा जमीन कारून को और डसा, जमीन ने कारून को और डसाया, फिर कारून चिल्लाने लगा मूसा माफ कर दे, मूसा बचा ले। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने माफ किया कि न बचाना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बस में था। फिर तीसरी मरतबा जमीन से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा जमीन कारून को और डसा, कारून को और डसा, जमीन ने कारून को और डसाया, कारून चिल्लाने लगा मूसा माफ कर दे, मूसा बचा ले। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने न उसको माफ किया कि न बचाना हजरत मूसा के बस में था। पूरा कारून जमीन में उतर गया, जमीन कारून को खा गई। उस वक्त अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी मूसा ये कारून था, कारून बड़ा मुजरिम था, बड़ा पापी था, जिसने सारी जिंदगी गुनाहों में गुजारी, जिसने सारी जिंदगी नाफरमानी में गुजारी। तुझे कई मर्तबा कहता गया कि मूसा माफ कर दे, तुझे कई मर्तबा कहता गया मूसा बचा ले, लेकिन न तूने उसको माफ किया कि न बचाना तेरे बस में था। अल्लाह फरमाते मूसा सुन लो, अगर यही कारून मुझे एक मर्तबा कह देता मेरी सर की कसम उसको माफ भी कर देता और उसके लिए जन्नत के फैसले भी कर लेता। तो मेरे प्यारो, जो कारून जैसे को माफ करने के लिए तैयार है, हम तो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। माफी मांगोगे इंशाल्लाह। अब फाइनल